Hello everyone, welcome back to our YouTube channel Vrinda Hub. So today in this video I'm gonna tell you about some important point, okay, of our India. आज हम बात करेंगे कुछ और जैसे हमने बताया था आपको प्रीवियस वीडियो में कुछ important points इंडिया के बारे में ही, तो आज हम फिर से इंडिया के बारे में ही कुछ मेन पॉइंट जो आपको नॉलेज होनी चाहिए उनके बारे में आज हम वो करेंगे. सर लेट्स गेट स्टार्टेड. फर्स्ट इज there are more than 2000 species of birds in our country India. इस लाइन का मीनिंग है वो है कि हमारे भारत में जो हमारा इंडिया है, भारत है, देश है हमारे, जहाँ हम रह रहे हैं उसमें 2000 से भी ज़्यादा, मोर देन 2000 स्पीशीज ऑफ बर्ड, यानी जो चिड़ियाएं होती हैं उनकी प्रजातियां हैं, ओके, जो कि विच इज 13% ऑफ द वर्ल्ड, जो 13% है, 13% है भारत में. जो भारत में कुल मिला के जितनी भी 100% ही होगी, जितनी भी हमारी पता है भारत दुनिया में, उसकी 13% जो हमारी स्पीशीज है बर्ड की, वो हमारी कहाँ पर पाई जाती है? आवर कंट्री इंडिया में. ओके, तो ये सबसे बहुत मेन पॉइंट है. कभी कभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में भी ये आ जाता है ये क्वेश्चन. ओके, देन सेकंड इज देयर आर 2546 अप्रॉक्स मीन लगभग स्पीशीज ऑफ फिश इन इंडिया. हमारे भारत में जैसे यहाँ पर 2000 से ज़्यादा की स्पीशीज हैं, ओके, बर्ड्स की स्पीशीज है, जहाँ पर 2546 अप्रॉक्स स्पीशीज है फिशेज की, ओके, जो कि पूरे भारत में जितने भी हमारी स्पीशीज हैं फिश की, उसके 12% है. ओके, 12% हमारी कहाँ पर पाई जाती है? अवर इंडिया में, यहाँ पर इन इंडिया. ओके, द थर्ड इज द इंडिया बायोलॉजिकल सेफ्टी एक्ट वाज इनैक्टेड इन 1972. बायोलॉजिकल सेफ्टी एक्ट क्या है, इसका मीनिंग क्या है? उसका जो मीनिंग है वो है जो हमारे ये जैसे स्पीशीज है, लाइक फिश, मतलब जितनी भी हमारी प्रजातियां हैं, ओके, किसी चीज की भी, एनिमल्स की जितनी भी प्रजातियां हैं, उसके सेफ्टी एक्ट, ओके, उसको बचाने का जो एक्ट है वो लागू किया गया था. इनैक्टेड का मींस लागू किया गया था कब? 1972 में वो लागू करा गया था इंडिया में. देन फोर्थ इज अकॉर्डिंग टू द इंडियन स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट 2011. इस मीनिंग इज कि हमारे जो इंडिया की जो स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट के अनुसार, जो 2011 की जो रिपोर्ट थी, उसके अनुसार द टोटल एरिया ऑफ द फॉरेस्ट in India is 21.05% of the area of India. इसका मतलब ये है कि जो पूरा एरिया है, फॉरेस्ट का जो एरिया है, क्योंकि क्षेत्रफल है, वो जो इंडिया के क्षेत्रफल का 21.05% है. ओके, और एक चीज आप रिमाइंड कीजिए, ये 21.05% है. इसे हम कभी भी पॉइंट के बाद कोई भी नंबर है, लाइक 2.5067 ये है, तो हम कभी भी से ये नहीं पढ़ेंगे 2.5667, वो हम कभी नहीं पढ़ेंगे. हम डायरेक्ट पढ़ेंगे 2.5067. ओके, जितने भी कोई भी डिजिट है, पॉइंट के बाद कोई सी भी डिजिट है, चाहे वो हम 5067 जैसे 7 है, 75 है, ओके, 755, 7556, कोई सी भी डिजिट है पॉइंट के बाद, उसको हम अलग अलग करके पढ़ेंगे. जैसे यहाँ पर हम पढ़ रहे हैं 21, क्योंकि पॉइंट से पहले है, लेकिन पॉइंट के बाद जो भी हम पढ़ेंगे, कोई भी वर्ड, कोई इतनी भी डिजिट हो, चाहे दे आर 17 डिजिट, 18 डिजिट, दे नॉट दैट इन वे, कोई भी वो हमारी कोई वो नहीं है कि हम सिर्फ इतनी ही ये डिजिट होनी चाहिए, नहीं, हम कितनी भी लगाएंगे 21058698003, तो हम उसको ये नहीं पढ़ेंगे 2 करोड़ 30 लाख, नो, हम पढ़ेंगे 208765. ओके, अलग अलग पढ़ेंगे. और पॉइंट से पहले अगर कोई भी डिजिट है 40218 पॉइंट, तो उसे हम ऐसे पढ़ेंगे 40,205, हम ऐसे पढ़ेंगे. लेकिन उसके बाद हम पढ़ेंगे 0568, ओके, नॉट 568. ओके, so friends, we can revise it as there are more than 2000 species. हमारे इंडिया में 2000 स्पीशीज हैं. किसकी? बर्ड्स की, जो कि हमारे इंडिया में जो हमारे वर्ल्ड है, पूरा हमारा विश्व है, उसकी 13% हमारी 2000 स्पीशीज पाई जाती हैं. कहाँ पर? इंडिया में. सेकंड इज
यहाँ पर इंडिया में 2546 स्पीशीज ऑफ फिश पाई जाती है, ओके, जो कि पूरे भारत मीन्स पूरे वर्ल्ड की 12% है, ओके। थर्ड इज द इंडियन बायोलॉजिकल, ओके, द इंडियन बायोलॉजिकल सेफ्टी एक्ट वॉज इनेक्टेड इन 1972, ओके। फोर्थ इज अकॉर्डिंग टू द इंडियन स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट 2011 की बात है। फोर्थ पॉइंट 2011 का है। द टोटल एरिया ऑफ फॉरेस्ट इन इंडिया इज 21.04, ओके, ऑफ द एरिया ऑफ इंडिया। इसका मतलब है कि जो हमारे स्टेट फॉरेस्ट रिपोर्ट 2011 के अनुसार जो हमारा एरिया है, फॉरेस्ट का जो एरिया है वो क्षेत्रफल है, वो एरिया ऑफ इंडिया, इंडिया के क्षेत्रफल का 21.05 है परसेंट है, ओके। So friends, I hope you got it. So that's all for today. And if you like my video, so don't forget to hit the thumbs up and share with your friends. And keep watching, keep sharing. Bye.